हेलो एवरीवन। दोस्तों, अगर जो लोग अपनी छींकों से परेशान हैं, बहुत ज़्यादा शदीद छींकें आती हैं, नाक बहता है, बलगम की शिकायत है, खांसी रहती है, मुकम्मल तौर पे आपने 8 दिन इस नुस्खे को इस्तेमाल करना है। आपने सौंठ लेनी है 50 ग्राम, 10 ग्राम आपने सब्ज़ इलायची लेनी है, 10 ग्राम काली मिर्च लेनी है और 50 ग्राम आपने कुंजा मिश्री लेनी है। ये चारों आइटम आपको पंसार से मिल जाती हैं। आपने इनका बारीक पाउडर बना लेना है। पाउडर बनाने के बाद ताज़े पानी से सुबह, दोपहर, शाम छोटा चम्मच पानी से इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाती है।